हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूं प्रशांत और दोस्तों आज मैं आपको एक टेलीविज़न के फ़ॉल्ट के बारे में जानकारी दूंगा। और यह फ़ॉल्ट आपको अधिकतर वीडियोकॉन, संसुई और अकाई के टेलीविज़न सेट पर देखने को मिलेगा। और वह फ़ॉल्ट क्या है तो उसी के बारे में जानकारी दूंगा। और दोस्तों इस टीवी में भी वही फ़ॉल्ट था और जिसे मैंने दोस्तों सही कर दिया है। और मैंने सोचा कि आपको भी इस फ़ॉल्ट के बारे में बताया जाए। तो दोस्तों इस किट में फ़ॉल्ट क्या था कि जब हम टीवी चालू करते हैं तो वीडियो आता है और जो ऑडियो है, साउंड है, तो करीब 5 मिनट बाद, कभी 10 मिनट बाद, कभी आधे घंटे बाद आता है। तो इस किट में दोस्तों समस्या थी साउंड की। तो मैं आज उसी के बारे में आपको जानकारी दूंगा कि अधिकतर साउंड की प्रॉब्लम जो है इस प्रकार से आपको वीडियोकॉन, संसुई और अकाई के टीवी सेट में अधिकतर देखने को मिलेगा। और उसे आप किस प्रकार से ठीक करेंगे तो मैं उसको एक छोटा सा जानकारी दोस्तों आज देने वाला हूँ। तो आपको दोस्तों बता दूं कि कई मैकेनिक क्या करते हैं कि उनको आइडिया नहीं होता इस फॉल्ट के बारे में। तो जो ये साउंड वाली आईसी है तो दोस्तों उसे बदल देते हैं और इसके बावजूद भी उसमें साउंड नहीं आता। तो दोस्तों परेशान हो जाते हैं। तो मैंने सोचा दोस्तों कि अब यह जानकारी जो है तो आप लोगों को बताई जाए। तो सिंपल सा दोस्तों इसमें याद रखिए, कभी भी साउंड का ऐसा प्रॉब्लम आता है कि साउंड कुछ लेट में आता है, 5 मिनट बाद, 10 मिनट बाद, कभी आधे घंटे बाद, कभी 1 घंटे बाद। तो दोस्तों इसमें एक सिंपल सा फॉल्ट है, एक सिंपल सा कंपोनेंट्स ख़राब होता है। और दोस्तों आप देख सकते हैं इस कंपोनेंट्स को मैंने बदल दिया है। यह है 470 mF 25 वोल्ट, या कि दोस्तों आप 1000 mF 25 वोल्ट का कैपेसिटर लगा सकते हैं इसमें। यह जो डायोड है दोस्तों, तो इसमें आपको बता दूँ कि एक ये साउंड के लिए डायोड गया हुआ है, देख सकते हैं। इसके बाद ये 12 वोल्ट का। तो दोस्तों जो ये वो आपका 12 वोल्ट वाला डायोड है जो आपका 12 वोल्ट आउट करता है, तो इसके साथ, इस डायोड के साथ दोस्तों ये कैपेसिटर फिल्टर के लिए लगा हुआ है। और इसी कंडेंसर के कारण क्या होता है, जब ये वीक हो जाता है तो इसके वीक होने के कारण हमारे वीडियोकॉन, संसुई और अकाई के किट में दोस्तों साउंड की प्रॉब्लम भी आ जाती है। टीवी सेट ऑन हो जाएगा, वीडियो भी दिखाई देगा, लेकिन जो साउंड है तो ऑडियो दोस्तों इसमें करीब 5 मिनट बाद, 10 मिनट बाद, आधे घंटे बाद जब हम चालू करेंगे तो कुछ समय बाद टीवी का जैसे जैसे दोस्तों कैपेसिटर चार्ज होना शुरू हो जाएगा धीरे धीरे, तो आपके टीवी सेट पर साउंड आना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों इस कैपेसिटर के वीक होने के कारण ही इस प्रकार की समस्या हमारे टीवी सेट पर आती है। तो दोस्तों यदि कभी प्रॉब्लम आपको इस तरीके से वीडियोकॉन, संसुई या फिर अकाई में आता है कि पिक्चर आपको दिखाई देता है, वीडियो आता है और साउंड कुछ लेट में आता है, दोस्तों बहुत ही सिंपल सा फॉल्ट है जिसे आप बहुत ही आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको मैंने बताया कि सिंपल सा आपको ये कैपेसिटर जो 12 वोल्ट, जो ये SMPS है, सेकेंडरी में दोस्तों 12 वोल्ट आउट करता है और उस डायोड के साथ में ये कैपेसिटर लगा होता है, उसे आपको बदल देना है, जिससे दोस्तों आपकी साउंड की समस्या दूर हो जाएगी। तो दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें। दोस्तों नमस्कार।